ये वाली स्लाइम सबसे ज्यादा सुंदर बनी है। ये कमाल की बॉल्स हैं और जो कि ग्लास में मिलते ही कुछ ज्यादा ही कमाल कर देती हैं। हम सब इनसे कहीं ना कहीं कनेक्टेड है। हमें चाहिए होगा एक बाउल और प्रोसीजर शुरू करते हैं। स्लाइम ग्लू या ये ट्रांसपेरेंट ग्लू, दोनों में ट्राई करते हैं। ट्रांसपेरेंट ग्लू, बिल्कुल सही सुना आपने। जब मुझे ऑर्बिस बॉल्स का थॉट आया, मैंने सोचा क्यों ना इसको ट्रांसपेरेंट ग्लू के साथ मिलाकर एक स्लाइम बनाया जाए। ये एक ऐसी स्लाइम बनने की तरफ जा रही थी जिसको मैं डिस्क्राइब ही नहीं कर सकती हूँ। जैसे ही इसमें स्लाइम एक्टिवेटर मिलाया, इसका रंग बदल गया। इससे खेलने के साथ साथ इसको खाने का भी मन कर रहा था। सच में आप सब खुद ही देख लो कितनी ज्यादा टेम्पटिंग लग रही है। ये स्लाइम काफी ज्यादा स्टिकी थी, बट तब भी मैंने अपने हाथों पर ग्लव्स नहीं लगाए। यू नो, इफ यू नो। बाय।